क्या होगा जब लगातार एक साल तक बारिश ना रुके तो पहले दिन तो सब ठीक रहेगा, बड़े आराम से लोग बारिश को एंजॉय करेंगे। लेकिन जैसे ही चौथा दिन आएगा तो लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि आखिर बारिश क्यों नहीं रुक रही है। और 7वें दिन गवर्नमेंट इमरजेंसी डिक्लेयर करके लॉकडाउन लगा देगी और 14वें दिन पूरी दुनिया में बाढ़ आ चुकी होगी। 20वें दिन सभी लोग बीमार पड़ने लगेंगे क्योंकि पूरा एनवायरमेंट बहुत ही ज्यादा नम और ठंडा हो जाएगा। 1 महीने बाद सारे सिग्नल टावर्स और शेल्टर सभी खराब हो जाएंगे, जिससे कि उस समय पर आप अपना जो इंटरनेट से एंजॉयमेंट कर रहे होंगे वो सब बंद हो जाएगा। और 1.5 महीने बाद पूरी दुनिया में ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी क्योंकि ज्यादा बारिश होने की वजह से सनलाइट पृथ्वी तक नहीं आ पाएगी। और 1 साल में दुनिया की 60% आबादी खत्म हो जाएगी।